बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हो बारिश आ रही है, हम गाड़ी में आ रहे हैं और बहुत ही अच्छा मंज़र है। काफ़ी अंदाज़न मंज़र उमरकोट से आ रहे हैं और थर का ये मंज़र बहुत ही खूबसूरत मंज़र और कश्मीर की तरह बारिश की रिमझिम जारी है। बहुत ही खूबसूरत मंज़र, बारिश काफ़ी अंदाज से और थर चमकता हुआ